गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज सुबह सुबह मैंने घर पे नहीं की, आज सुबह सुबह मैंने आसमान के नीचे और ज़मीन पर खड़े होकर की, और वो भी कहाँ पर, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। सृष्टि के बहुत ही ख़ास जगह, जिसे हम बीच कहते हैं, समंदर के किनारे। जी हाँ, आज सुबह सुबह मैं समंदर के किनारे आ गया घूमने के लिए, और यहाँ पर मुझे जीसस का बहुत ही प्यारा एक स्तंभ नज़र आया, और आगे माउंट मैरी जी का भी एक बहुत ही अच्छा स्टैचू नज़र आया। तो मेरी दिन की शुरुआत बहुत अच्छी हो गई। नया दिन, नई शुरुआत, पर उसके साथ साथ पर्यावरण के साथ भी हम जुड़े रहना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि हम बिल्डिंगों में, घरों में, फ्लैट में बंद रहें। जैसे कि इस आज़ाद इंसान को आप चलते हुए देख सकते हैं समंदर किनारे। ये वो कोशिश कर रहा है अपने आप को बताने की कि औकात ए इंसान तेरे चाँद सितारे पाने की नहीं, औकात ए इंसान तेरे चाँद सितारे पाने की नहीं, तेरी औकात ज़मीं पर और पानी पीकर आसमान के नीचे जीने की है। ये कुछ चीज़ें मुझे सुबह सुबह आ जाती है दिमाग में, तो मैं फटाफट लाइव आके छोड़ देता हूँ ताकि आप लोग देखें और इन्जॉय करें। बिकॉज़ लाइफ में और रखा ही क्या है। ये उड़ता हुआ पंछी भी जानता है कि मैं जी लूँ आज, शायद ये मौका, ये ज़िंदगी वापस उसको परिंदा बनने की मिले ना मिले। तो आपको भी एक मौका मिला है इंसान बनने का, अपने आप को संघर्ष करिए, अपने आप को कुछ साबित करिए, एंड डू योर बेस्ट, और रहिए पर्यावरण में। एंजॉय लाइफ, अपनी ज़िंदगी को जिए, जिस भी हाल में हो। पर्यावरण में जाइए, पर्यावरण में जाएंगे आप, अपने आप खुश हो जाएंगे। चलिए मैं अब ज़रा अपना वर्कआउट कर लूँ और आपसे फिर लाइव आऊँगा कुछ देर के बाद। बाय।